हाय एवरीवन, यह है रेन कार्ड। आप चाहे इसे अपने पर्स में कैरी करो, चाहे पॉकेट में रखो। ये यूज़ एंड थ्रो होता है और इसमें कई शेड्स होते हैं। आप इसे कैसे ईजीएस्ट कैरी कर सकते हो। और प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। यह है रेन बॉल। ये भी 2-3 टाइम्स यूज़ हो सकता है। ये मैंने आपको दिखाया भी था, ये देखिए। और भी मेरे पास बहुत ऐसी अच्छी अच्छी आइटम्स हैं जो आपको बहुत पसंद आएंगी।